24 घंटे से लगातार होने वाली बारिश दंतेवाड़ा जिले में अब आफत बन करके बरस रही है। इस बारिश ने दंतेवाड़ा जिले के कई हिस्सों में आफत मचा रखी है। कटे कल्याण के पास दुबाम नदी उफान में आने से पानी गाटम पुल के ऊपर पार कर गया है। सड़क के दोनों हिस्से में पानी पूरी तरीके से भर गया है और इधर गंजेनार के पास टेमरू नाला उफान पर आने से गंजेनार के आसपास के कई गांवों का संपर्क जिला मुख्यालय से कट गया है। हालांकि बाढ़ आपदा नियंत्रण जिले भर में जल भराव पर अलर्ट जारी कर रखी है। साथ ही कुआकोंडा पुलिस भी सभी जगह बाढ़ से ओवरफ्लो ब्रिज पर आवागमन रोकने के लिए बैरिकेड बना रही है ताकि हादसे से बचाया जा सके। लगातार इसी तरीके से बारिश होती रही तो निश्चित तौर पर प्रशासन के लिए आने वाले समय में और भी दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। दंतेवाड़ा से एक्सप्रेस रिपोर्टर पंकज सिंह भदौरिया।